गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। ये आपकी क्लास यूकेजी की हिंदी मीडियम की इंग्लिश की बुक है स्काई लार्क। ये आपका जो सेकेंड चैप्टर है साउंड ऑफ वॉवेल ए के बारे में। साउंड ऑफ वॉवेल ए ई आई ओ यू 5 होते हैं ना साउंड ऑफ वॉवेल। वॉवेल कितने होते हैं? 5 होते हैं, ए ई आई ओ यू। तो उसमें से ये जो सेकंड चैप्टर है ये 5 वॉवेल्स का 1 चैप्टर है। 5 वॉवेल्स के बारे में फर्स्ट 1 ही चैप्टर है, जो कि सेकंड चैप्टर है। 5 वॉवेल्स के बारे में बताया जाएगा। तो ये जो सेकंड चैप्टर आपका आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं साउंड ऑफ वॉवेल ए के बारे में। इसमें आप लोगों को वॉवेल ए के बारे में पढ़ना है, उनसे रिलेटिव कुछ वर्ड्स हैं उन्हें रीड करना है एंड जानना है। ये पिक्चर हमारी किस चीज़ की है? बिल्ली की है ना। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। CAT कैट, कैट, कैट मीन्स बिल्ली। यहाँ ए इसलिए रेड पेन से राइट हुआ है कि आप लोगों को ये जानने में प्रॉब्लम ना हो, समझने में कि ये कौन सा साउंड ऑफ ये कौन सा वावेल है। तो ये साउंड ऑफ वावेल ए है, इसलिए जहाँ पर भी आप देखेंगे यहाँ इन सब में जहाँ जहाँ ए है सब जगह पर ये रेड पेन से राइट हुआ, जिससे आप लोग इसे आसानी से समझ सके। CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली। MAN मैन, मैन मीन्स आदमी। HAT हैट, हैट मीन्स टोपी। FAN फैन, फैन मीन्स पंखा। वैन, VAN वैन, वैन मीन्स गाड़ी। TAP टैप, टैप मीन्स टोटी या नल हो सकता है। बैट, BAT बैट, बैट मीन्स बैट। मैट, MAT मैट, मैट मीन्स चटाई। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। मैन, मैन मीन्स आदमी। हैट, हैट मीन्स टोपी। फैन, फैन मीन्स पंखा। वैन, वैन मीन्स गाड़ी। टैप, टैप मीन्स नल या टोटी। बैट, बैट मीन्स बैट। मैट, मैट मीन्स चटाई। रीड सम मोर वर्ड्स, यहाँ पे कुछ और भी वर्ड्स दिए गए उन्हें रीड करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। FAT फैट, फैट मीन्स मोटा। TAT टैट, टैट मीन्स गूंथना। RAT रैट, रैट मीन्स चूहा। VAT वैट, वैट मीन्स टब। PAT पैट, पैट मीन्स पैट। BAN बैन, बैन मीन्स मनाही होती है, जिससे मतलब कि मना करना किसी चीज़ के लिए। मैन, MAN मैन, मैन मीन्स आदमी। PAN पैन, पैन मीन्स कढ़ाई। TAN टैन, टैन मीन्स टैन। CAN कैन, कैन मीन्स कह सकना या कर सकना। CAP कैप, कैप मीन्स टोपी। MAP मैप, मैप मीन्स नक्शा। LAP लैप, लैप मीन्स चाटा। GAP गैप, गैप मीन्स जगह। NAP नैप, नैप मीन्स नैप मीन्स होता है झपकी। एम, YAM एम, एम मीन्स होता है रतालू, मतलब एक आलू की तरह होता है और गंजी की टाइप से दिखता है। शकरकंद जानते हैं ना आप उसको, गंजी उसकी तरह दिखता है, बट ये रतालू होता है। डैम, DAM डैम, डैम। बांध, JAM जैम, जैम मीन्स मुरब्बा। RAM रैम, रैम मीन्स रैम। HAM हैम, हैम मीन्स होता है जांग। चलें अगेन रिपीट कर दे रहे। फैट, चलें अगेन रिपीट कर दे रहे। फैट मीन्स मोटा। टैट मीन्स गूदना। रैट मीन्स चूहा। वैट मीन्स टब। पैट मीन्स पैट। बैन मीन्स मनाही। मैन मीन्स आदमी। पैन मीन्स कढ़ाई। टैन मीन्स टैन। कैन मीन्स कह सकना। कैप मीन्स टोपी। मैप मीन्स नक्शा। लैप मीन्स चाटा। गैप मीन्स खाली जगह। नैप मीन्स झपकी, नैप मीन्स झपकी। एम मीन्स रतालू। डैम मीन्स बांध। जैम मीन्स मुरब्बा। रैम मीन्स रैम। हैम मीन्स जांग। तो ये जो आपका चैप्टर सेकंड का जो पार्ट है साउंड ऑफ वॉवेल ए, ये यहीं पे कंप्लीट हो रहा है। नेक्स्ट पैराग्राफ में हम नेक्स्ट साउंड ऑफ वॉवेल ई के बारे में बताएंगे। ए कैट इज़ ऑन ए मैट,
ए मिस एक, कैट मिस बिल्ली, इज मिस है, ऑन मिस पर, ए मिस एक, मैट मिस चटाई, एक बिल्ली एक चटाई पर है। यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं एक कैट इज़ ऑन ए मैट, एक बिल्ली एक चटाई पर है। तो ये जो वीडियो हमारी है, ये जो चैप्टर आपका ये कंप्लीट हो रहा है, तो हमारी वीडियो भी यहीं पे कंप्लीट हो रही है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पैराग्राफ के साथ स्टार्ट करेंगे। सो टेक केयर।